हेलो फ्रेंड्स। तो आप लोग के मोबाइल में कीबोर्ड का साउंड वाइब्रेशन ऑफ है या आपको ऑन करना है? आपको अच्छा लगता है कीपैड कीबोर्ड मोबाइल में कीबोर्ड जो होता है उसको आप जब टाइप करेंगे जो आपको साउंड आता है वो आपके इसमें ऑफ है, आपको ऑन करना है। तो फ्रेंड्स, आप लोग न्यू यूजर्स तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को आपने अपने मोबाइल में यूट्यूब को या अपने किसी सेटिंग को आपको ओपन करना है जिसमें सर्च बार हो। ठीक है, मैं यूट्यूब को ओपन कर लेता हूँ। ओपन कर लेने के बाद यहाँ सर्च पे क्लिक करूँगा। सर्च पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ देखिएगा, मैं इस पे टाइप करूँगा तो यहाँ पे कोई साउंड नहीं होगा जिस तरह से टाइप कर रहा हूँ। तो आपको ऑन करना है तो फ्रेंड्स, इसको सिंपली आपको यहाँ पे 4 स्क्वायर आपको दिखेंगे, यहाँ पे स्क्वायर क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद आपके इसमें साउंड एंड वाइब्रेशन का सेटिंग का ऑप्शन होगा और यहाँ पे नहीं होता तो आप इसको स्क्रॉल करके नीचे भी मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ आपको साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक कर देने के बाद यहाँ आपको वाइब्रेशन ऑन की प्रेस पे चाहिए, तो मतलब वाइब्रेशन आपके की जो हैं कीबोर्ड की हैं उस पे वाइब्रेट हो अक्षर पे, जिस पे आप क्लिक करें तो आप इस ऑप्शन को ऑन कर सकते हैं। यदि आपको कीपैड की कीपैड की बटनों पे वॉल्यूम है जो उसका साउंड आए क्लिक करने पर, तो आप इसको ऑन कर सकते हैं। ये मेरे में ऑफ था, ये मैंने ऑन कर दिया। इस तरह से आप ऑन कर सकते हैं और इसकी वॉल्यूम को आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं। इस तरह से कम ज़्यादा रख सकते हैं जितनी आप आवाज़ रखना चाहें। मैंने इतनी रख दी। अब सिंपली आपको यहाँ आपको बैक पे क्लिक कर देना है, फिर से बैक पे क्लिक कर देना है। यहाँ मैं आपको सर्च करके दिखा देता हूँ और कीबोर्ड के अक्षरों की आवाज़ आप देख सकते हैं गाइस, सुन सकते हैं गाइस। देखिए गाइस, इस तरह से कीबोर्ड की आवाज़ आपके इसमें साउंड में सेटिंग में ऑन हो चुकी है। अब आप इस तरह से किसी भी सर्च बार में जाएंगे, आप जो भी सर्च करेंगे तो आपको इस तरह की आवाज़ आपको शो करेंगी। इस तरह की आवाज़ आपको शो करेंगी। इस तरीके से आप इसको इन सेटिंग को आप ऑन कर सकते हैं गाइस।